हेलो फ्रेंड, आज मैं कहूँ आज की रेसिपी आपकी चेहरे की चमक बढ़ाएगी, आपकी बालों की चमक बढ़ाएगी, तो आप क्या कहेंगे? तो आज मैं बना लेंगे आंवले का मुरब्बा। ये बहुत ही हेल्दी होता है, हमारे बालों और चेहरे के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो मैंने लिए हैं 1 किलो आंवले। आंवले थोड़े बड़े साइज़ के लेंगे क्योंकि इनमें कसेलापन थोड़ा कम होता है। इन आंवलों को धो लें और सूखे कपड़े से पोंछ लें। फिर इनको हम किसी भी कांटे वाले चम्मच से या किसी तार से छेद लेंगे, अच्छे से छेद लेंगे इनमें, क्योंकि इसके अंदर जो हम चीनी डालेंगे उसका रस अच्छी तरह से घुल जाए। इनके अंदर जब तक रस नहीं पहुंचेगा तब तक ये अच्छे नहीं लगेंगे। ये देखिए छिद गए हैं, ये देखो छिद चुके हैं। और फिर उबलते हुए पानी में इन आंवलों को डाल देंगे। आराम से इनको डालेंगे और फिर 2 मिनट के लिए इनको ढक देंगे। 2 मिनट तक हम इनको इसलिए पकाएंगे क्योंकि इनका कसेलापन भी निकल जाएगा और ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। ज़्यादा नहीं हमको इनको पकाना है, क्योंकि ज़्यादा पकाएंगे तो चीनी में भी इनको पकाना पड़ेगा, तो ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे ये। अब इनको हम ढक के 2 मिनट पका लेंगे। गैस धीमी कर देंगे। ये देखिए हमारे आंवले अब पक चुके हैं, 2 मिनट हो गए हैं। अब इनको हम चेक कर लेंगे। ये देखिए हमारे आंवले हो चुके हैं। अब इनको हम किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। दूसरे बर्तन में निकाल के अब इनको फिर गैस पर हम दूसरा बर्तन चढ़ाएंगे। अब ये दूसरे बर्तन में डाल के इसमें हम चीनी डालेंगे। जितने आंवले होने चाहिए उतनी ही चीनी हम इसमें डाल देंगे। हमारे आंवले 1 किलो थे तो इसमें 1 किलो चीनी ही डालेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि आंवलों के अंदर पानी होता है। इसको ऐसी धीमी आंच पर रखकर चलाते रहेंगे जब तक कि चाशनी घुल ना जाए। जब तक कि चीनी घुल ना जाए हम धीरे धीरे इनको चलाएंगे। आंवलों के अंदर जो पानी है, उबालते समय जो पानी था वो धीरे धीरे निकल आएगा। अब हमारा जो चीनी है वो अच्छी तरह से पिघल जाएगी। इसका जुलाव हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है, ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है। हम इसको चेक करके देख लेंगे। धीमी आंच पर थोड़ी देर के लिए पकने के लिए इसे छोड़ देंगे। बार बार चलाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन चाशनी इसकी अब देखो पतली हो रही है। थोड़ी गाढ़ी हो जाए और आंवले हमारे पक जाएंगे। अब देखो इतनी गाढ़ी हो चुकी है। आंवले भी हमारे सॉफ्ट हो रहे हैं। अब आंवले हमारे हो चुके हैं तैयार। लो फ्लेम पे थोड़ी देर और लो फ्लेम पे पकाएंगे। इनको हम 1 साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। बच्चे बड़े बूढ़े सभी को पसंद आते हैं ये। सर्दियों में खाएं तो सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगा। इससे बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। और अगर गर्मी में एक आंवला खा लें तो दिन भर में थकान नहीं रहती है, गर्मी नहीं लगती है। आंवले हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। आपको ये रेसिपी अगर पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक करें, शेयर करें। अब देखिए आंवले हमारे हो गए हैं तैयार। अब इसको हम दूसरे गैस बंद करके नीचे उतार के रख लेंगे। ये देखिए कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, देखने में भी अच्छे लग रहे हैं, खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इसे तुरंत ना खाएं तो वैसे तो तुरंत ही अच्छे लगते हैं, लेकिन आप 3 दिनों बाद खाएं तो अच्छे लगेंगे ज़्यादा। अब इसमें हम 1 चम्मच काला नमक ऐड कर देंगे।
तो इनका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। इनको मिलाकर किसी कंटेनर में, कांच के कंटेनर में रखेंगे तो ज़्यादा बढ़िया है। अगर नहीं है आपके पास तो प्लास्टिक के कंटेनर में भी रख सकते हैं। ठंडा होने के बाद इसको उसमें स्टोर कर लें और फिर इनको 2-3 दिनों के बाद खाएं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मुझे तो बहुत पसंद है, मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद है। प्लीज़ आप ये रेसिपी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक यू।